मुझे आपसे कुछ बात करनी है। मुझे हाल ही में उसका ये लेटर मिला। उसने बताया कि आपने उसे खुद चुना था। मुझे यकीन है वो बहुत खुश है, यहाँ तक कि वो अपनी सारी जिंदगी आपको दे देना चाहती है। वो तो बहुत एक्साइटेड हो गई है, लेकिन सच कहूँ तो मैं और उसकी माँ उसके लिए थोड़ा परेशान है। देखिए, एक बाप के लिए अपनी बच्ची से दूर होना आसान नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि वो शादी के लिए अभी भी छोटी है। उसे तो अभी भी जिंदगी में बहुत कुछ एक्सपीरियंस करना बाकी है।